अरे मम्मा, ये देखो, ये तो मेरा खिलौना है ना, जो मुझे पापा ने मेरे बर्थडे पर गिफ्ट दिया था। और ये पता नहीं बहुत दिनों से गायब था, लेकिन ये यहाँ कैसे आया? और मम्मा देखो, ये कितना गंदा हो गया है। अब मैं क्या करूँ मम्मा? अरे चिंकी बेटा, तू रो मत, चल हम इसको घर लेकर चलते हैं और इसको मैं अच्छे से साफ कर दूंगी। नहीं मम्मा, रहने दो, मैं पापा से बोलकर दूसरा खिलौना मंगवा लूंगी। और मुझे पता है ये काम हमारी उस पड़ोसन राधा के बेटे का है, वो मुझे देखकर बहुत जलता है। और मम्मा, आपने ये क्या किया? इसे साफ करने में पूरे घर की शैम्पू ही खत्म कर दी। फिर भी आपकी मेहनत के लिए ये लोग आपकी वीडियो को लाइक नहीं कर रहे। नहीं चिंकी बेटा, ये लोग बहुत अच्छे हैं, ये मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो को लाइक कर दो। और चिंकी बेटा देख, तेरा खिलौना एकदम नए जैसा हो गया, नए जैसा।